ये दोनों एक एक बार, हाँ। ये दिन में 3 बार बस। कब सिर्फ वगैरह कुछ नहीं? गाइस गुड आफ्टरनून, वेलकम बैक टू आवर चैनल पवन व्लॉग्स। तो गाइस कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप सब लोग ठीक ही होंगे। और यार मैंने कल वाले व्लॉग में एक चीज़ बोली थी कि किसी भी भाई को अगर 13 प्रो मिलता है या किसी के सर्कल में भी हो तो यार प्लीज़ बताना यार। ये चीज़ मैंने लास्ट वाले व्लॉग में ही बोली थी, तो आपने कमेंट करके लोगों ने नहीं बताया, किसी ने भी। प्लीज़ बताओ यार, मुझे बहुत नीड है इस चीज़ की ना, आप लोग समझो इस चीज़ को। तो अभी का सीन ये है, अभी तो मैं फ़िलहाल कहीं नहीं जा रहा हूँ, रेडी तो हो चुके हैं। और अभी जिया, करण और सिया आ रहे हैं क्योंकि आज शिवरात्रि भी है, तो इधर ही सेलिब्रेट वगैरह करेंगे वो सब। तो उन्हीं का वेट कर रहे हैं, तो मिलते हैं आप लोगों से थोड़ी देर। ये लोग आ चुके हैं। आ गए तुम लोग? ये भी आई है? इसको कहाँ से लाए तुम? मन्नत, ओए मन्नत आओ इधर आओ, मन्नत इधर आओ, इधर आओ जल्दी, इधर आओ। ये देखो क्या कर रही है गाइस। अरे अंदर आजा, अंदर आजा। अरे तुम लोग तो आओ अंदर, तभी तो आएगी। हम तो जा रहे हैं, हम जा रहे हैं। हाँ हम जा रहे अब आ गई ना, देखो। सो गाइस फाइनली ये तीनों आ चुके हैं। इसको कहाँ से लेके आए तुम? इनके घर से हैं? बोल नहीं मन्नत हेलो कर दो, हेलो हेलो कर दो। मन्नत हेलो करो, कर दे बेटा, हेलो करो, हेलो। कर दे। अरे पता नहीं क्या कर रही है ये। इसको बाहर तो आज का क्या प्लान है फिर? इन्हें बाहर घूमना। बाहर चलेंगे है? शाम को, पर कुछ खा नहीं पाएंगे, क्यों? व्रत है। तो फास्ट ओपन कर लियो, तो उसके बाद चलेंगे फिर। जा तू घुमा दे। ठीक है। सब जा कर इसे क्या हो गया? चलो तू का बाहर घुमाओ मुझे। बाहर घुमाओ, चलो ले जाओ उसको, बाहर ले जाओ थोड़ी। सो गाइस बच्चे तो आ चुके हैं घर पे, और अपना वो यार मतलब जो भी करना होगा उनको कर लेंगे। इतना मैं भी अपने काम निपटा के आया हूँ। और अभी मैं निकला हूँ कहाँ जाने के लिए? एनएसपी में मुझे एक भाई से भी मिलना था, वहाँ पे काम भी था, और शायद अपना फ़ोन वाला काम हो जाए, आई होप हो ही जाए। तो दोनों काम है अपने को, एक भाई से ही मिलना है और मुझे एक पर्सनल काम भी है अपना, और शायद फ़ोन वाला काम भी हो जाएगा अपना। तो अभी चल रहे हैं फिलहाल एनएसपी। तो फाइनली गाइस अपने सारे काम हो चुके हैं और अभी टाइम हो रहा है 7:30। तो अभी चल रहे हैं फिलहाल घर, क्योंकि यार बच्चे आए हुए थे घर पे, जैसे कि मैंने आप लोगों को दिखाया था। तो अभी जिया का फ़ोन आया था, वो वेट कर रही है यार। उनको मतलब जाना हो कहीं बाहर कुछ काम से, जाना तो कहीं नहीं है, मतलब वो उनको क्या है कि कुछ खाना पीना होगा बाहर, इसलिए। तो अभी चल रहे हैं फिलहाल घर सीधा, और फिर बच्चों के साथ निकलेंगे बाहर, थोड़ा इन्जॉय कर लेंगे यार, क्योंकि पूरा दिन अपना काम में निकल गया, कुछ शूट भी नहीं हो पाया क्योंकि काम ही ऐसा था यार। उस टाइम पे कोई शूट नहीं हो सकता था, इसलिए। तो अभी फिलहाल घर चल रहे हैं, तो पहुंच चुके हैं और गाड़ी पार्क कर दी है। और अभी देखते हैं यार क्या प्लान है इन बच्चों का, क्या नहीं है। आप लोग बाहर ही हो? हैं? क्या कर रहे हो? क्या प्लान है? चलना है नहीं चलना फिर? चलो चलो हैं? चलो चले? चलो चलते। चलो फिर। ये बच्चे क्या कर रहे हैं? अंदर ही है, हैं? अंदर ही है। तबीयत खराब हो रही है, बुखार हो गया मेरे को तो मैंने उनको होती कहता दवाई नहीं। और तुम क्या कर रहे हो? कुछ नहीं, बैठा था, हैं? बैठा था। बुखार हो गया है मुझे, पता है तुम्हें? वापस आ गए गाड़ी में। क्यों आ गए हैं वो लोग, तो वो चीज़ तो आपको पता लग ही चुका होगा, क्योंकि ये बच्चे जब बाहर जाने के लिए बोल रहे थे। और यार मेरी आंखों में स्वेलिंग देखो यार कितनी हो रही है, और कान देखो कितने लाल हो रहे हैं मेरे ना। मेरे को फीवर हो गया गाइज, और मैं भी जाऊँगा अभी मेडिसिन लेने। तो इन बच्चों को घुमा भी लाएंगे बाहर, कुछ खाना पीना होगा इनको, वो भी हो जाएगा, और अपनी दवाई भी आ जाएगी यार। मेरे को ना काफ़ी मतलब हेडेक भी हो रहा है मेरे को, नोज़ पूरी रेड हो रखी है, आइज़ पूरी रेड हो रखी है, कान देखो, कान भी कितने लाल हो रखे हैं मेरे। तो मेरे को लग रहा है, मेरे को मतलब काफ़ी टायर्ड फील हो रहा है मेरे को ना। तो मेरे को लग ही रहा है मतलब कि हो चुका है फीवर मुझे। बाकी जाके देखते हैं डॉक्टर के पास, वो चेक करेंगे, वो बता ही देंगे क्या है क्या नहीं है। और मैं 2 दिन से कह ही रहा था कि तबीयत ख़राब है, कोल्ड कफ तो मेरे को हो ही रहा था, पर अब लग रहा है कि बिल्कुल ही हो चुका है कि हाँ फीवर हो गया है मेरे को। तो अभी चल रहे हैं बाहर फिलहाल, पहले दवाई लेंगे, या पहले क्या करेंगे क्या नहीं करेंगे बच्चे, पहले वो काम करेंगे उसके बाद दवाई लेंगे, फिर घर आएंगे यार। आज तो बहुत ज़्यादा हालत ख़राब हो गई बिल्कुल कसम से। सारे मेरे सूट मांगती है, मैं मोटे हो गई, मेरे को आ नहीं रहे। इसको वो चढ़ गए, मेरे सूट की पहनती है अभी, ज्यादा बनती है अभी। किसी के तो काम आए, क्यों आए किसी के काम? मेरे सूट है। ले बता, और पाड़े नहीं उनने। मैच है पाड़ी। और उधर बोलो एक तो कभी फिटिंग बनवा रखी है इसने।
एक तो इसे बढ़ा रखे है, अब दूसरा किसी ना और नहीं तारने पड़े। अरे तो क्या हो गया है तो मेरे सो गाइस फाइनली इनको पता नहीं था कि मैंने कैमरा ऑन किया हुआ है और इनकी बकवास तो सुनी ली होगी आप लोगों ने। क्या चल रहा था, सूट के पीछे लड़ रहे हैं दोनों बहनें लड़ रही है सूट के पीछे। ये मोटी हो गई, कह रही है मैं मोटे हो गई तो क्या हो गया, सूट तो मेरे ही है। डरेगी ना तेल लगा के अलमारी में। यार मेरे को अच्छा नहीं लगता मेरे बहन पहन ले। सो गाइस फाइनली, जलापट भी आ रही है। अरे रुक जाओ उनको बोलने दो। सो गाइस फाइनली निकल चुके हैं मार्केट के लिए, मतलब मार्केट के लिए क्या, इनको कुछ खाना होगा बच्चों को और मेरे को दवाई भी लेनी है यार, तो दोनों काम हो जाएंगे। और चल रहे हैं अभी फिलहाल, कहाँ चल रहे हैं? कुछ खाने कहाँ जा रहे हैं? कुछ आप लेके जाओ। वैसे गाइस आप लोग सोचते होंगे ना पूरे दिन गाड़ी में घूमता रहता है, इसको कुछ काम नहीं हो रहा ना, सोचते तो होगे वैसे, है ना, दिमाग में आता तो होगा पूरी दिन तो व्लॉग गाड़ी में करता रहता है, कभी गाड़ी में यहाँ जा रहा है कभी वहाँ जा रहा है, पर क्या करें यार, करना पड़ता है ना। सारे काम गाड़ी से होते हैं। बाइक निकाले कितने दिन हो गए पता है? कितने दिन हो गए, महीने से ऊपर हो गया। लोग बना रहा ना उधर तो बाइक ना निकली है। बाइक पे ब्लॉग अरे बात वो नहीं है, उससे पहले भी कहाँ निकली है बाइक तो निकली ही नहीं है, कम से कम हो गया ये लगा ले 1.5 महीने के आसपास, वो स्टार्ट भी नहीं हो रही वो पता है। इसलिए तो खड़ी वो हो गई ना। हाँ पूरी ठंड में तो निकली ही नहीं है बाइक बिल्कुल भी। इतनी बड़ी तुम नहीं बोलोगे कुछ? तुम नहीं बोलोगे? देखा बोलते हैं ये क्या ब्लॉगिंग करेगा, बोलते रहा हूँ। ये ना कहता हाँ भाई So guys, ये ब्लॉगर मिलते हैं आप लोगों से भाई आगे। हेलो कर दिया कर। एक मोमोज तो आ चुकी है, ये कौन से पनीर मलाई मोमोज ना, पनीर मलाई मोमोज। अभी दूसरे आ रहे हैं फ्राइड मोमोज। तो गाइस ये है अपने दूसरे मोमोज, पनीर फ्राइड मोमोज। हाँ भाई कटोरा लेके कैसे खड़े हो? गोलगप्पे खाने गोलगप्पे खाने के लिए, गोलगप्पे ऐसे खुद हो रही है तू। सो गाइस सब कुछ खाने के बाद से गोलगप्पे की कसर रह गई थी, इसको देखो, इधर देख के खाना, इधर देख के खा, इधर देख के खाना। गाइस अपना खाना पीना खा के निकल चुके हैं घर की तरफ। भैया मेरे से बोला नहीं जा रहा बिल्कुल भी अपना, अब हालत ऐसी हो रही है कि बस जाके लेट जाऊँ, बस बोला नहीं जा रहा बिल्कुल भी, सर में दर्द इतना हो रहा है, बोला है बिल्कुल नहीं बोला नहीं जा रहा। इसको देखो कैसे बैठी है, नवाब बन गई। तो गाइस अभी चल रहे हैं घर। अब क्या खाना है? आइसक्रीम हैं? हालत देख रही है मेरी कैसी हो रही है, आइसक्रीम खानी है। तो आप मत ऐसी आइसक्रीम खाई थी ना जब तो बीमार पड़ा हूँ मैं। ये डिब्बे खा गए, इनका कुछ ना हो यार। फिर हम कपड़े भी तो पहन के रखते हैं ना। कपड़े तो मैं क्या लगा हूँ। क्यों ना पहन। अच्छा हाँ बहुत कपड़े पहन रखे हैं आपने। तो गाइस चल रहे हैं घर की तरफ, भैया पहले दवाई लेंगे यार, दवाई लेने के बाद फिर चलेंगे घर सीधा। गाइस हम अभी मेडिकल स्टोर पे पहुंच चुके हैं और भाई अभी दवाई ले रहे हैं। फीवर भी है, फीवर चेक नहीं किया बट मेरे को लग रहा है ऐसा कि फीवर है, कोल्ड कफ ड्राई कफ हो रहा है बिल्कुल गले में दर्द है, और मतलब वायरल ही है एक तरह से, फीवर के चांसेस है। दिन में एक बार, दिन में 3 बार। दोबारा बताना। ये दोनों एक बार, हाँ। ये दिन में 3 बार। बस कफ सिरप वगैरह कुछ नहीं? कफ सिरप वैसे है घर पे वो। हाँ घर तो पहुँच चुके हैं और मेडिकल स्टोर भैया ने यार ये कुछ दवाई दी है एंटीबायोटिक्स, उन्होंने बोला था कि ये ले लेना और रेस्ट कर लेना, तो यार दवाई ले लेते हैं फटाफट से। भी चेंज भी नहीं किया मैंने, सबसे पहले दवाई ले रहा हूँ यार, क्योंकि हिम्मत ही नहीं हो रही यार बिल्कुल भी ना, कुछ भी करने की हिम्मत नहीं हो रही, सबसे ज़्यादा तो हेडेक हो रहा है मेरे को, तो फटाफट से दवाई ले लेते हैं और फिर इस दवाई वगैरह तो ले लिया यार, अब करेंगे चेंज और अब करेंगे रेस्ट यार, क्योंकि बिल्कुल ही ना हिम्मत ही नहीं हो रही कि कुछ भी ज़रा सा भी बोल लूँ, और शायद कल वाला व्लॉग आपको देखने को ना मिले, अगर तबीयत ठीक हुई तो ही व्लॉग शूट करूँगा वरना नहीं करूँगा यार, सॉरी गाइज़। तो इस व्लॉग को करते हैं यहीं पे एंड। आई होप आपको व्लॉग अच्छा लगा, व्लॉग अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पे नया तो सब्सक्राइब करना। मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट व्लॉग में, बाय।